हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका द मोबाइल डॉक्टर इंस्टीट्यूट में। और आज मैं आपके सामने फिर एक नया फोन लेकर आया हूँ। ये हमारा सैमसंग का मोबाइल है और इसका जो मॉडल है A02s। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर रिंगर हमारा काम नहीं कर रहा है। इसमें मतलब कोई भी साउंड वगैरह किसी चीज मतलब किसी भी तरीके की कोई आवाज नहीं आ रही है। इसको हम डायग्नोस करेंगे स्टेप बाय स्टेप और इसमें देखेंगे क्या प्रॉब्लम है और इसमें क्या क्या करना रहेगा अपने को। ये सब मैं आपको आज बिल्कुल लाइव दिखाने वाला हूँ जो भी रहेगा। तो पहले मैं इसका रिंगर, इसको हम बोलते हैं रिंगर डिब्बी। क्या बोलते हैं इसको? रिंगर डिब्बी। तो इसका हम रिंगर भी चेक करेंगे और रिंगर की जो लाइन है हम उसको भी चेक करेंगे। तो एक बार पहले मैं इसका रिंगर डिब्बी को खोल लेता हूँ। खोलने के बाद इन लाइनों को हम चेक करेंगे। इसको हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और क्या क्या इसमें लाइनें होती हैं और उनको हम कैसे चेक करते हैं, तो सब मैं आपको बताऊंगा प्रॉपर एक एक चीज। तो आप देख सकते हैं ये इसका रिंगर डिब्बी है। क्या है? रिंगर डिब्बी है। इसको रिंगर डिब्बी बोला जाता है। और सपोज करो कि अगर खराब हो जाता है, क्या हो जाता है? तो फिर हमें पूरा ही लगाना पड़ता है बराबर। पहले के फोन में क्या होता था, अलग से एक रिंगर आता था तो लग जाता था, लेकिन अभी के टाइम में क्या पूरा हमें रिंगर डिब्बी खरीदना। और मैं आपको चेक भी करा देता हूँ एक बार इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले इसका हम साउंड सेटिंग में जाएंगे। साउंड सेटिंग में जाके इसका रिंगर को चेक करेंगे कि आवाज आ रही है कि नहीं आ रही। इसके लिए हम पहले इसके सेटिंग में चले जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद इसके साउंड में जाएंगे। साउंड में रिंगटोन में जाएंगे हम। तो मैं आपको माइक में चेक कराता हूँ। इसमें कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है, देख सकते हैं आप। ठीक है, इसमें रिंगर का प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि पहले इसका हम कूल टेस्टिंग करेंगे, क्योंकि कूल टेस्टिंग में हमें मालूम पड़ेगा कि इसका लाइन ब्रेक तो नहीं है, शॉर्ट तो नहीं है। दो चीज से हमारा क्या कंफर्म हो जाएगी। क्योंकि ये चीज कंफर्म होगी तो फिर हम आगे बढ़ेंगे कि क्या क्या उसमें और चीजें हैं। ठीक है, तो इसके लिए पहले हम मल्टीमीटर को बदर मोड पर रखेंगे। तो बटन मोड पे रखने के बाद दोनों प्रॉप को आपस में टच करते हैं तो बीप साउंड आता है। क्या आता है? ठीक है, अब क्या करेंगे, अभी जो ये पॉइंट था हमारा रिंगर का, देख रहे हैं आप, दो पॉइंट रिंगर के हैं। तो स्टिप के अंदर दोनों पॉइंट को देखेंगे हम। ये भी एक पॉइंट होता है, टच पॉइंट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके दोनों ये टच पॉइंट है, देख रहे हैं आप, ये और ये। अब ये दो टच पॉइंट का मतलब क्या होता है कि दोनों में सेम जीआर आता है। क्या आता है? दोनों में सेम जीआर आना चाहिए, क्योंकि इसमें अगर कोई लाइन ब्रेक होगी तो जीआर नहीं आएगा। और अगर दोनों में अगर जीआर आता है तो आगे हमें क्या चेक करना है, फिर उसके हिसाब से हम आगे इसमें बढ़ेंगे। तो पहले एक ड्रॉप को मैं ग्राउंड कर लेता हूँ, रेड वाले को ब्लैक से चेक करता हूँ। यहाँ पे कितना जीआर आ रहा है? आया जीआर 450 इसमें जीआर मिल रहा है। ठीक है, तो दूसरे पॉइंट पे हमें कितना जीआर मिलना चाहिए? सेम, एक दो ऊपर नीचे रहता है, 10-5 तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या बता रहा है, ये मतलब शॉर्ट बता रहा है। ये लाइन ब्रेक नहीं है, लाइन क्या हो चुकी है? शॉर्ट हो चुकी है। अब इसमें शॉर्ट हुआ है, अभी लाइन कहाँ से आ रही है, कहाँ इसको हमें क्या क्या डायग्नोस करना है, आगे इसको हम लाइन को फॉलो करेंगे और इसके लाइन के साथ बढ़ेंगे। अब इसमें आप देख सकते हैं चेक करने का, अब इसमें स्टिप भी शॉर्ट हो सकता है। दूसरी चीज ये है कि इसमें जो हमारे डिस्प्ले लगा है, क्या लगा है इसमें? डिस्प्ले। ये इसमें जो पट्टा यूज हुआ है मेन, तो इसमें 2-in-1 लगा है। क्या लगा है? मतलब डिस्प्ले के साथ ही अटैच है पट्टा। क्योंकि अदर फोन में आप देखोगे तो अलग अलग इसमें स्टिप आता है। क्या आता है? अलग अलग स्टिप आता है, इसमें दोनों एक ही दे दिया है। तो सबसे पहला काम क्या होगा, देखो ऐसा भी होता है कि शॉर्टिंग हमारा स्टिप है,
क्या है, हम मदरबोर्ड को शॉर्ट समझ रहे हैं। तो अभी जैसे मैंने यहाँ चेक किया तो शॉर्ट बताया, तो अभी हम क्या करेंगे कि इसके पट्टे को अलग कर लेंगे। क्या करेंगे, पट्टे को निकाल लेंगे। उसके बाद चेक करेंगे कि अभी शॉर्टिंग है कि नहीं है। अगर सपोज को अभी शॉर्टिंग बताया तो फिर हमारा मदरबोर्ड क्या है, ओके, फिर हमारे नीचे में शॉर्टिंग रहेगा। कभी भी इस तरह का फोल्ड आता है, कोई भी शॉर्ट बताता है नीचे डिपार्टमेंट में जो भी स्टिक लगा हमारा सब बोर्ड, तो सबसे पहले हमारा काम ये होना चाहिए कि हम उसके मेन फ्लैक्स को निकाल के पट्टे को और नीचे का वाला पार्टीशन चेक कर ले वापस से कि उसमें शॉर्टिंग है या नहीं है। क्योंकि काफी बार ऐसा भी होता है कि शॉर्टिंग हमारे नीचे पार्टीशन में, हम ऊपर चेक करते हैं। क्या करते हैं, क्योंकि ऐसा काफी बार ऐसा मेरे पास फोन बनने के लिए आए हैं कि वो बोलते हैं शॉर्टिंग हम चेक करते तो आती नहीं है, मतलब निकाल देते हैं। तो शॉर्टिंग जब मदरबोर्ड बाहर निकाल के चेक करते हैं तो शॉर्टिंग बताते हैं, लगाते हैं शॉर्टिंग बताता है। करें आप, तो इसमें चेक करेंगे भी हम। मैंने तो वो पट्टा निकाल दिया हूँ, अभी वापस से चेक करेंगे उसमें कोई वो पॉइंट शॉर्ट तो नहीं है। ठीक है, अभी जो ग्राउंड करूंगा मैं स्टिप का अंदर कोई ना कोई ग्राउंड पॉइंट ले लूंगा। ठीक है, कोई पॉइंट तो यहाँ चेक करेंगे, कुछ रीडिंग है उसके ऊपर, ऑयल है बराबर। तो मतलब प्रॉब्लम हमारे मदरबोर्ड से, किससे, अब मैं इसका अगर अब इसका हम डायग्राम देखेंगे, ये हमारा कौन सा है, A02 है। कौन सा है, A02 है। तो आप अभी हम इसके वॉल्यूम में जाएंगे, सैमसंग ए सीरीज A02 फाइल लिख कर आएगा। हार्डवेयर सोल्यूशन में जाएंगे, हार्डवेयर इसमें स्पीकर माइक इस सेक्शन में चले जाएंगे। तो ये इसका मदरबोर्ड है, प्लस माइनस, तो तीनों तीन पॉइंट से कनेक्टेड है। तो इसमें हमारा शॉर्ट कौन सा है, सबसे पहले तो हमें वो चेक करना होगा। ठीक है, तो दोनों में एक शॉर्ट है और दोनों लाइन इसकी हमारी जांच की जरूरत है, वो देख चेक करेंगे। आप देख सकते हैं इसके अंदर एक कॉइल है और एक कैपेसिटर, दोनों लाइन में दो कॉइल और दो कैपेसिटर लगे हुए हैं अलग लाइन में। अब इसमें शॉर्टिंग में या तो हमारा कैपेसिटर शॉर्ट हो सकता है या हमारा आईसी से शॉर्ट हो सकता है, क्योंकि कॉइल तो हमारा आ जाता है सीरीज में। कितना आता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ यहाँ पे टिक दिया है, मतलब दोनों तरफ लाइन कनेक्टेड है। और कैपेसिटर पे एक ही सिरे पे लाइन हमारा क्या है, कनेक्ट, तो मतलब एक हमारा सीरीज में और एक क्या है, पैरेलल में। तो शॉर्टिंग हमारा या तो इसमें होगा या इसमें होगा, तो दो चीज में शॉर्टिंग हो सकता है। तो शॉर्टिंग निकालने के लिए हम डीसी मशीन का यूज करते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, डीसी मशीन का तो यूज करना खैर इतना नहीं बनता, क्योंकि एक ही कैपेसिटर मशीन है। क्या है, एक ही कैपेसिटर। तो सबसे पहले हम इस कैपेसिटर को इसको रिमूव करके चेक करेंगे हमारा शॉर्टिंग गया कि नहीं गया। अगर कैपेसिटर रिमूव करने के बाद अगर इसमें शॉर्टिंग नहीं जाता है तो फिर हमें इसमें आईसी का काम करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इसके शील्ड को ओपन करेंगे और शील्ड को ओपन करने के बाद इसके कैपेसिटर को रिमूव करेंगे। यहाँ पर ये शील्ड अपना लगा हुआ है, आप देख सकते हैं कि दोनों कॉइल हमारा ये रहा, इधर है दोनों कॉइल ये है, एक कॉइल ये हमारा, तो एक से ये वाला हमारा कैपेसिटर कनेक्टेड है। ठीक है, ऊपर वाले से ये वाला कनेक्टेड है। तो अब इनमें चेक करना है दोनों में से कौन सा शॉर्ट है। क्या चेक करना है कि दोनों में से कौन सा शॉर्ट है, ये हम चेक करेंगे। तो इसमें हम एक प्रोब को ग्राउंड कर लेंगे। तो ये हमारा शॉर्ट है, ओके है। ये हमारा कैपेसिटर ये शॉर्ट है। ठीक है, तो अभी हम क्या करेंगे, इस कैपेसिटर को रिमूव करेंगे। रिमूव करने के बाद फिर चेक करेंगे हमारा इस लाइन पे जीआर आता है कि नहीं आता है। अगर जीआर नहीं आया तो फिर हमें आईसी भी निकालना पड़ सकता है। तो सबसे पहले हम जीआर इसका कैपेसिटर को निकालेंगे, उसके बाद आगे चेक करेंगे। ठीक है, अब कैपेसिटर जो हम निकालते हैं तो हमारा नीचे तक का करंट नहीं निकलना चाहिए। अगर किसी कैपेसिटर को हमें तोड़ना है, छोटा कैपेसिटर है, थोड़ा इसको हिला हिला के तोड़ना है, तो नीचे का ट्रैक ओपन नहीं होना चाहिए।
अभी बताएंगे आप, अभी भी शॉर्ट है, क्या है? तो इसका मतलब ये है कि हमें इसका आईसी निकालना पड़ेगा। इसका हमारा आईसी क्या हो चुका है, अन्यथा लाइन क्या है, इसकी शॉर्ट हो चुकी है, ठीक है। तो इसका हम आईसी को निकालेंगे और उसके बाद चेक करेंगे आगे क्या रहेगा। ऊपर वाला है वीवो के। अब इसमें हमारा आईसी कौन सा लगा हुआ है, उसका नंबर देख लेते हैं। ये नहीं, हम क्लियर कर लो। 8953 PM 8953 इसमें आईसी है, क्लियर है ना अभी? अभी आप देखेंगे इसमें कैपेसिटर था हमारा, क्या था? कैपेसिटर। तो वो निकालने के बाद भी इसका शॉर्टिंग नहीं हटा। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसका आईसी को निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले आईसी निकालने पहले हम उसके नोजकट को चेक करते हैं, नोजकट किधर है, क्या चेक करते हैं? तो आप देख सकते हैं नोजकट दिख रहा है आपको, ये हमारा नोजकट है, दिख रहा है आप? इसका हम ध्यान रखेंगे और कहीं पर भी एक हल्का सा निशान नोजकट के लिए लगा लेंगे निशानी के तौर पर, ठीक है। दिख रहा है आपको? यहाँ पे इसका शॉर्टिंग जा चुका है, कुछ भी बीप साउंड नहीं है, ठीक है। अभी पहले मैं एक आईसी रिवॉल्व कर लेता हूँ, क्लियर है? इसको हम बिल्कुल अच्छे से साफ कर लेंगे, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं आईसी हमारा बैठ चुका है और वापिस से हम उस लाइन को चेक करेंगे कि वो जो लाइन था हमारा वो क्यों आगे नहीं होगा। अभी दिया रहा है इधर पे, तो शॉर्टिंग हमारी निकल चुकी है। आप देख सकते हैं आईसी ने चेंज की है, तो आईसी को चेंज करने के बाद ये प्रॉब्लम। लेकिन अभी क्या है कि हमने इसका पावर निकाले, क्या निकाले? तो पावर आईसी निकालने के बाद हमारा फोन डेड हो जाता है, क्या हो जाता है? जो मेन पावर है। और उसको फिर हम क्या करते हैं, अभी हमने आईसी लगाए तो पहला फर्स्ट तो हमारा फोन ऑन होना चाहिए, फर्स्ट चीज तो ये हो गई है। सेकंड चीज क्या है, जो प्रॉब्लम हमारा था वो तो शॉर्ट में निकल चुका, फिर हमारे अंदर इसका वर्क करना चाहिए। अभी हम दोनों चीज चेक करेंगे। लोगों मोबाइल तो हमारा चालू हो चुका है, ठीक है। अभी हमें इसका रिंगर चेक करना रहेगा। अभी इसका हम रिंगर चेक करेंगे। मोबाइल तो हमारा पूरा चालू हो चुका है।
सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद नाम में जाएंगे और इसका रिंगटोन में जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें आवाज आना चालू हो गया, देख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, इसमें जो प्रॉब्लम था हमारा, किससे प्रॉब्लम था, इसमें आईसी से प्रॉब्लम था। लेकिन अगर देखा जाए तो ज्यादातर अगर शॉर्टिंग आ जाता है लाइन में, मतलब कॉमन सी चीज ये है कि ज्यादातर कैपेसिटर वगैरह शॉर्ट निकल जाता है। बट इसमें जो प्रॉब्लम था हमारा, आईसी इसका शॉर्ट हो चुका था, क्योंकि मैंने आईसी निकाला, मैं नया आईसी दूसरा लगाया, तो ये प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है। अभी अगर हम स्टेप बाय स्टेप अगर इसी तरीके से कोई फॉल्ट को चेक करते हैं तो उसका सोल्यूशन मिलता भी है और मोबाइल बनता भी है, बराबर। तो इसी तरीके से हम कोई मोबाइल आता, हम मतलब हमारे पास कोई मोबाइल आए तो पहले उसके प्रॉब्लम को चेक करो और उसको अच्छे से डायग्नोस करो। डायग्नोस करने के बाद उसका आपको सोल्यूशन मिलेगा और उस पर आप काम करो। स्टेप देखो, मल्टीमीटर कैसा रहता है, मल्टीमीटर से हमें बहुत कुछ मालूम पड़ता है, समझे। बहुत कुछ शॉर्टिंग हुआ है ना, लाइन का जीआर कितना रहा है। और मल्टीमीटर भी आप अच्छा वाला यूज करोगे। कौन सा करोगे, अच्छा वाला, क्योंकि देखो एक सस्ता वाला आता है मल्टीमीटर, तो उसमें रीडिंग प्रॉपर नहीं आती है। अच्छे में यूज करोगे तो उसमें रीडिंग भी प्रॉपर आएगी, सब कुछ रहेगा। तो फिर मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में एक नए फोल्ड के साथ।